दोस्तों ये वीडियो हर तरह की सेफ्टी के साथ बनाया गया है, तो आप लोग से गुजारिश है कि आप इसे अपने घर में दोहराने की कोशिश मत करिएगा। शुक्रिया। हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? गाइस, आपने देखा था हमने पिछली वीडियो में माचिस की तीलियों के ऊपर मछली पकाई थी, तो आज हम माचिस की तीलियों पर ही बनाने जा रहे हैं चिकन। तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमने रेडी रेडी कर दिया है बिल्कुल। अब आपको पका के दिखाएंगे। चिकन। हेलो गाइस, तो हम आ चुके हैं अपनी लोकेशन पे और हम अब स्टार्ट करने वाले हैं अपना एक्सपेरिमेंट। तो चलें स्टार्ट करते हैं। हाँ, ऑन है। हेलो गाइस, तो हमारा चिकन तो बिल्कुल है रेडी। आप चेक करना चाहेंगे कैसा बना? गाइस, ये आ गया है चिकन। ये आ गया हमारा चिकन। हम इसको खोलते हैं और देखते हैं ये कैसा बना। वाह गाइस, आप लोग देख सकते हैं फिर धुआं निकल रहा है और ये बहुत अच्छा बना होगा।
सही है। अरे आ गई।